दोस्तों इंस्टाग्राम रील्स के अंदर एक प्रॉब्लम बहुत लोगों को आ रही है कि जब वो अपनी वीडियो को शूट करते हैं, लिपसिंग करते हैं तो वहाँ पर डबल साउंड आ जाता है। जब वो अपनी वीडियो को बनाते हैं, शूट करते हैं तो वहाँ पर होता क्या है कि जिस म्यूज़िक पर या जहाँ पर वो अपनी लिपसिंग कर रहे हैं, वहाँ पर से आप उसको 2 आवाज़ें सुनाई देती हैं, 2 साउंड सुनाई देते हैं, जैसे कि बैकग्राउंड से एक साउंड और आ जाता है। तो इस तरह की प्रॉब्लम बहुत लोगों को आ रही है। बहुत लोगों के मैसेज मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर देखने को मिल रहे हैं, जिनमें से भी का एक ही सवाल है कि भाई हमारे डबल हो रहे हैं साउंड, जबकि हमने एक ही साउंड पर वीडियो बनाया है। तो इस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व करें, आप हमें बताइए। इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि जो है आप सभी लोगों की ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, और मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना होगा। वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। अगर आप चाहते हो कि हमारी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए तो मेरी इस वीडियो को आपको बिना स्किप किए लास्ट तक का देखना है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए। मेरा नाम है शाहिद और आप देख रहे हैं शाहिद एसएस यूट्यूब चैनल। चैनल पर नहीं हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो, ताकि आने वाली मेरी वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। रील्स के डबल साउंड प्रॉब्लम जो आपको आ रही है, इसको सॉल्व करने के लिए आपको जाना होगा अपने फ़ोन की सेटिंग के अंदर। जो हमारे मोबाइल की सेटिंग होती है, हम उसके अंदर चलते हैं। यहाँ पर हमने क्लिक किया, मोबाइल की सेटिंग आ गई, इस पर क्लिक करते हैं, थोड़ा सा स्क्रॉल करते हैं और यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा ऐप मैनेजमेंट। हर किसी फ़ोन के अंदर ये अलग अलग होता है। किसी के अंदर एप्लीकेशन होती हैं, किसी के अंदर ऐप मैनेजर होता है, किसी के अंदर ऐप मैनेजमेंट होता है। मेरे फ़ोन के अंदर ऐप मैनेजमेंट है, तो यहाँ पर मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। सबसे ऊपर में मुझे एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है ऐप लिस्ट का, इस पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। अब यहाँ पर हमें वो सारी एप्लीकेशन देखने को मिल जाएंगी जो कि हमारे फ़ोन के अंदर इंस्टॉल्ड हैं, जिनको हम यूज़ कर रहे हैं। तो आपको इसी वाले ऑप्शन में आ जाना है अपने फ़ोन के अंदर भी, और यहाँ से तलाश कर लेना है आपको इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को। तो यहाँ से आप देख सकते हो इंस्टाग्राम एप्लीकेशन यहाँ पर हमें शो हो गई है। अब इस पर हमें क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद में हमारे सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, जिसमें हमें स्टोरेज वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। स्टोरेज वाले पर जैसे हमने क्लिक किया, हमारे सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब आप यहाँ पर देख सकते हो, आपको 2 ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे, क्लियर डाटा, क्लियर कैचे। आपको ये दोनों क्लियर करने होंगे, लेकिन उससे पहले आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है, जैसे कि आपके इंस्टाग्राम का पासवर्ड और उसका यूज़र नेम आपके याद होना चाहिए, क्योंकि क्लियर डाटा क्लियर कैचे करने के बाद में आपको फिर से अपने इंस्टाग्राम के अंदर लॉगिन होना पड़ता है, और उसके लिए हमें इंस्टाग्राम और उसके यूज़र नेम, इंस्टाग्राम के यूज़र नेम की और उसके पासवर्ड की ज़रूरत पड़ती है। तो इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ, आपको पहले उस चीज़ पर ध्यान रखना है। कभी आप बाद में फिर मुझसे कहो कि भाई आपने हमारे इंस्टाग्राम को लॉग आउट करा दिया है और हमें पासवर्ड और आईडी मालूम नहीं है। इसलिए आपको सबसे पहले इस चीज़ का ध्यान रखना है। एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर और क्लियर कर दूँ, अगर आपके इंस्टाग्राम के अंदर कुछ ड्राफ्ट की वीडियो पड़ी हुई है तो ये चीज़ फॉलो करने के बाद में आपकी ड्राफ्ट की वीडियो भी डिलीट हो जाएंगी। तो इन सभी चीज़ों को आपको पहले समझ लेना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर आ जाना है, जैसे कि मैंने आपको बताया क्लियर डाटा क्लियर कैसे कर देना है। ये करने के बाद में आपको यहाँ से बैक आ जाना है, और यहाँ पर एक ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है अनइंस्टॉल का। यहाँ से आपको अपने इंस्टाग्राम को अनइंस्टॉल कर देना है, और उसके बाद में आपको क्या करना है, प्ले स्टोर पर जाना है। प्ले स्टोर पर यहाँ से हम चलते हैं अपने प्ले स्टोर पर। प्ले स्टोर को हमने ओपन कर लिया है। उसके बाद में हम सर्च बार में लिखेंगे इंस्टाग्राम। इंस्टाग्राम को जैसे हमने यहाँ पर सर्च किया, तो यहाँ से इंस्टाग्राम को हमें डाउनलोड कर लेना है। ये तो मेरा इंस्टाग्राम अपडेट मांग रहा है, लेकिन आपके सामने आएगा यहाँ पर इंस्टॉल करें, तो आपको यहाँ से डाउनलोड कर लेना है, इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद में आपको यहाँ से क्या करना है, उसको ओपन करना है, अपनी आईडी को लॉगिन करना है। आईडी को जैसे आप लॉगिन करेंगे तो आपकी जो वो मैंने जो आपको बताया डबल साउंड वाली जो प्रॉब्लम है आपकी, वो 100% सोल्व हो जाएगी। कोई भी दिक्कत वहाँ पर आपको नहीं आएगी। लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है ये सब चीज़ें फॉलो करने के बाद में हमारी ये प्रॉब्लम सोल्व नहीं हुई है, तो आप मुझसे कांटेक्ट करेंगे। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे इंस्टाग्राम का लिंक आपको मिल जाएगा, वहाँ पर फॉलो करके मैसेज करेंगे, अपनी प्रॉब्लम बताएंगे। मैं आपकी पूरी हेल्प करूँगा। जब तक आपकी ये प्रॉब्लम सोल्व नहीं होगी, मैं आपको बताता रहूँगा स्टेप बाय स्टेप कि आपको क्या करना है। तो आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी। अगर आपको पसंद आई तो इसको लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।